एक बार एक छोटा हाथी जंगल में खो गया। उसे रास्ता नहीं मिल रहा था और वह बहुत डरा हुआ था। तभी एक अच्छा लड़का वहां से गुजरा। उसने हाथी के डर को समझा और उसे प्यार से सहलाया। लड़के ने हाथी को अपने साथ ले जाकर जंगल के राजा हाथी के पिता के पास पहुंचा दिया। हाथी का परिवार उसे देखकर बहुत खुश हुआ। राजा ने लड़के को उसकी मदद के लिए धन्यवाद कहा। उस दिन से हाथी और लड़के में गहरी दोस्ती हो गई। कहानी की सीख है कि हमें जरूरतमंदों की मदद कर